खांसी ड्राई कफ है, इसकी वजह क्या है। अगर तो हम उस वजह को ट्रीट कर लें तो खांसी प्रॉपर ठीक हो जाएगी। अब जो मैं मेडिसिन आपको बताऊंगा ये मेडिसिन उन पेशेंट्स के लिए हैं जिनको ड्राई कफ है और किसी भी तरह का कोई सिम्टम नहीं है उनके अंदर, यानी कोई एसिडिटी या किसी और तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं है, उनको बस ड्राई कफ रहती है। तो ये जो दो मेडिसिन आपको बताऊंगा ये बहुत ही इफेक्टिव है ड्राई कफ के केसेस के अंदर। सबसे पहले जो मेडिसिन है इसका नाम है मेंथा पिपरीटा। ये हर तरह की खुश्क खांसी के अंदर बेहतरीन मेडिसिन है और 200 पोटेंसी में अगर 3 से 4 ड्रॉप्स 1 चम्मच पानी के अंदर डाल के 7 टू 10 डेज इस्तेमाल किए जाएं तो जो खुश्क खांसी ड्राई कफ है या तो वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी या काफी हद तक आपको उसमें रिलीफ मिलेगा। उसकी वजह यह है कि जब आप मेडिसिन को डॉक्टर की गाइडेंस में इस्तेमाल करते हैं, हो सकता है जो मेडिसिन दे रहे हैं उसकी पोटेंसी को तब्दील करने की जरूरत हो।